सोने वाला पौधा खराब हो जाने के बाद से ही घर में अजीब अजीब घटनाएं होने लगी। पहले तो सबको लगा कि ये बस संयोग है, पर धीरे धीरे साफ होने लगा कि उस पौधे में कोई राज छिपा है। एक रात जब सब सो चुके थे, पौधे की मुरझाई पत्तियां हल्की हल्की चमकने लगी, मानो कोई उसे पुकार रहा हो। तभी अचानक खिड़की के पास खड़ा पुराना दिया ब खुद जल उठा। कमरे में सुनहरी रोशनी फैल गई और पौधे से एक धीमी सी आवाज आई, मैं खत्म नहीं हुआ, मुझे बस मदद चाहिए। आवाज सुनकर घर का सबसे छोटा बच्चा आरव डरते डरते उठ बैठा। वह धीरे धीरे पौधे के पास गया और पूछा, तुम तुम बोल रहे हो? पौधे ने फिर चमक के साथ कहा, मुझ पर एक जादुई शिकन पड़ी है। अगर इसे ठीक न किया गया तो मेरा जादू हमेशा के लिए खो जाएगा। लेकिन मुझे बचा सकता है सिर्फ वही जो दिल से सच्चा हो। आरव ने बिना डरे पूछा, मुझे क्या करना होगा? पौधे ने कहा, सुनहरी झील का पानी लाना होगा। वह झील उसी जंगल में है जहां से मुझे लाया गया था, लेकिन रास्ता आसान नहीं है। इतना कहते ही पौधे की रोशनी धीमी होने लगी। आरव ने ठान लिया वह पौधे को बचाएगा। अगले ही दिन वह अकेले उस रहस्यमयी जंगल की ओर निकल पड़ा। अगर चाहे तो मैं आरव का जंगल में सफर, सुनहरी झील तक का रास्ता या जादुई शिकन का रहस्य भी आगे लिख दूं। बस बताइए, कहानी कैसे बढ़ानी है?